بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ الحمد للہ وکفا والصلاة والسلام على من لا نبي بعد الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة قديما وحديثا والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد وآله وصحبه الذين ساروا في نصرة دينه سيرا حسيسا وعلى أتباعهم الذين ورثوا علمهم العلماء ورثة الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا اللہ پاک دی نظر وچ او کچھ بھی نہیں پاویں شکلوں صورتوں چند ہووے کوٹی مل نہیں ہوندا خدا اگے ਭਾਵੇਂ ਕਾਰੂਨ ਨਾਲੋਂ ਦੌਲਤ ਮੰਦ ਹੋਵੇ ਤੇ ਕਲਿਆ ਇਲਮ ਬੜਿਆ ਗੱਲ ਬਣਦੀ ਨਹੀਂ ਭਾਵੇਂ ਪੜ੍ਹਦਿਆਂ ਉਮਰ ਗਈ ਲੰਘ ਹੋਵੇ ਯਾਰੋ ਰੱਬ ਉਹਨੂੰ ਪਸੰਦ ਕਰਦਾ ਕੁਰਾਨ ਸੁਨਤ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਾਬੰਦ ਹੋਵੇ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੀ ਹਮਦੋ ਸਨਾ ਅੱਲਾਹ ਜੱਲ ਸ਼ਾਨ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਅਕਦਸ ਵਾਸਤੇ ਹੈ ਦਰੂਦੋ ਸਲਾਮ ਆਕਾ ਕਾਇਨਾਤ ਸੈਯਦੁਲ ਅਵਲੀਨਾ ਵਲ ਆਖਰੀਨ ਇਮਾਮ ਆਜ਼ਮ ਇਮਾਮ ਕਾਇਨਾਤ
امام المرسلین امام المجاہدین سیدنا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات اقدس و اطہر و اعلی اور بالا واسطے حضرات محترم اللہ پاک دا نہایت ہی فضل و کرم ہے او دی توفیق خاص نال رمضان المبارک دے مقدس مہینے دے اندر اور سخت گرمی دے عالم دے اندر اللہ دی مرضی مشیت اور اللہ دی توفیق نال پانی دے دامن تے تیر کے تسی احباب بھی اور میں بھی اج جس مقام تے جمع ہوئے ہاں دعا کرو اللہ پاک ساڈا ساریاں دا اس مقام تے جمع ہونا اپنی بارگاہ اندر قبول و منظور فرمائے جڑے اس بستی دے لوگ نے انہاں نوں اس بات دا خاصا خیال کرنا چاہیدا ہے علماء اور سامعین تقریباً مسجد دے اندر زیادہ اوہی نے جڑے باہروں آئے مسافر گو بستی دے لوگ بھی نے لیکن کم نے آواز جا رہی ہے تو بستی دے احباب کے گزارش ہے کہ آؤ اللہ دے دین دی بات سن واسطے تشریف لے کے آؤ میرے محترم بھائیو اے دنیا عارضی ہے اور دنیا دی ہر چیز بھی عارضی ہے دنیا دے اندر دکھ آن تے دکھ بھی عارضی نے سکھ آن تے سکھ بھی عارضی کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام ہر چیز فنا ہون والی اور باقی رہن والی ذات صرف اللہ پاک دی ذات ہے دنیا دے اتے آن دی ایک ترتیب ہے ابا جی پھر بڑا بیٹا پھر اس تو چھوٹا بیٹا پھر چھوٹی بیٹی لیکن دنیا تو جان دی کوئی ترتیب نہیں کدی کدی ایسا بھی ہوتا ہے کہ بڑا باپ سفید داڑی گوڈیاں تے ہاتھ رکھ کے اٹھدا ہے تے جوان بیٹا دنیا تو ٹر جاتا ہے یہ اللہ پاک دا نظام ہے لیکن جڑی بات میں تانوں سمجھانا چاہنا وہ اے ہے جدو بھی کوئی بندہ مرد ہے نا فوت ہوتا ہے اس دنیا تو چلا جاتا ہے تے او دا دنیا تو رابطہ بھی منقطع ہو جاتا ہے دنیا تو معاملات ہو دے ختم رشتہ داری مل برتن زیارت و ملاقات گفتگو سب ختم ہو جائے حتیٰ کہ اے ٹی ایم کارڈ بھی ختم بینک اکاؤنٹ بھی ختم بلکہ کہہ لو
कि जदों कोई बंदा मर जाता है उदे सारे अकाउंट बंद हो जाते ने सिवाए तिना अकाउंटा दे। तीन अकाउंट जिदे ने जेड़े मरण तो बाद भी जारी रहेंगे। थोड़ी जी देर इस बात ते गौर करना है, क्या वो अकाउंट साढ़े कोल मौजूद नहीं, असी खुलवाए हुए ने कि नहीं? जे नहीं खुलवाए तो अज तो बाद खुलवा लो, तो जिन्ना वो खुलवाए हुए ने उन्हें ये गौर करना है कि बीच कोई बैलेंस भी रखे है कि नहीं। जे नहीं रखिया तो अज तो बाद बैलेंस भी रखवा लो। बस उन्हें तिना अकाउंटा की तुहाडे सामने गल करनी है। अल्लाह पाक की बारगाह दर दुआ है, मैं जो कुछ बयान करा अल्लाह मेरे समेत सानू सारिया ने उहदे ते अमल करन की तौफीक अता फरमाए। मेरे और तुसां दे पीरो मुर्शिद जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सीनाए पाक ते नाज़िल होने वाला अल्लाह दा कुरान बयान करदा है। फरमाया अल मालू वल बनूना ज़ीनतुल हयाती दुनिया वल बाकियातु सालिहातु खैरुन इंदा रब्बिका सवाबा व खैरुन अमला। फरमाया कायनात दे लोगो अल मालू माल वल बनूना बेटे ज़ीनतुल हयाती दुनिया, ए दुनिया दी जीनत ने, माल भी दुनिया दी जीनत, औलाद भी दुनिया दी जीनत, पैसा भी दुनिया दा समान है, दिरहम दिनार भी दुनिया ते कम आने वाले ने, जायदादा भी दुनिया ते कम आने वालिया। जदों तक बंदा दुनिया ते है पैसा कम आता है, जदों तक बंदा दुनिया ते है आलो औलाद कम आते नहीं, जदों तक बंदा दुनिया ते है उदों तक मालो मता कम आता है, ते जदों बंदा फौत हो जाता है दुनिया छड़ के चला जाता है, चार बेटे पिछे रह गए, दो बेटियां पिछा रह गई, तीन बीवियां दुनिया ते रह गई, चार कारां दुनिया ते रह गई, लैंड क्रूजर भी दुनिया ते रह गई, एक मुरब्बा जमीन का भी दुनिया ते रह गया। सब कुछ दुनिया ते छड़ के जाना है, कोई मुरब्बा जमीन दा नाल लैके नहीं जाना, कोई लैंड क्रूजरा नाल लैके नहीं जानिया। जदों मैं इत्थे आना मैनू एक वाकया याद आ जाता है, बड़ा पुराना वाकया, आज तो तकरीबन 30-32 साल पहले दा वाकया। फैसलाबाद तो लाहौर वल जाते हैं, रस्ते के अंदर एक छोटा जा शहर आता है जिन्हों खुरड़िया वाला कहा जाता है। खुरड़िया वाला के अंदर एक बड़ा जबरदस्त एक्सीडेंट हो गया, कुछ बंदे मर गए ने, कुछ बंदे जख्मी हो गए ने। जख्मी हो जाने वालों तिब्बी जनाब इमदाद वास्ते हॉस्पिटल अंदर पहुँचाया गया। मर जाण वालियां दियां डेड बाडियां उठा के सैडां ते लगा दित्तियां गईयां। लोग आ रहे ने अपनियां अपनियां मयतां पछाण के लैके जा रहे ने, पिंडां दे अंदर ऐलानात करवा दिते गए,
भाई जनाब एक्सीडेंट हो गया ते बंदे बड़े मर गया ने, आओ ना अपनिया अपनिया मजदा पछाण के लै जाओ ना। लोग आन लग पे अपनिया अपनिया मजदा की शनाखत कर लग पे। एक बाबा मरिया ओ जनाब एक्सीडेंट अंदर, शाम तक उसकी डेड बॉडी पई रही, शाम तक कोई जान वाला नहीं आया, शाम तक बाबे का कोई वारस नहीं आया। शाम में लोगों सोचा यार हुण ते डेड बॉडी भी बसीदा होने का खतरा है। लोग मुकामी बंदिया आपस अंदर पैसे जमा किए, किसी ने 50 रुपया दिता, किसी ने 100 रुपया दिता, आपस अंदर पैसे इकट्ठे करके उस बाबे दे कफन का कपड़ा लिया, बाबे नू गुसल दिता, फिर बाबे नू जनाब कफन दिता, फिर बाबा जी का जनाजा बढ़ाया, फिर दफन कर दिता। इस गल नू 4 दिन गुजर गए, बाबे दे बुरा साह लभदे लभदे खुरनिया वाला दे अंदर पहुंचे। 4 दिनों तो बाद पता लगा वो जिस बाबे दे कफन वास्ते पैसे कट्ठे किते गए सनो, बाबा 15 मुरबिया का मालक है, 15 मुरबिया का मालक दुनिया तो गया है, कफन चंदे दा पाक गया है, 15 मुरबिया का वारस मरिया है, ला वारस होके मरिया है, 15 मुरबिया का मालक है, सारी दिहाड़ी लाश धुप्पे मिट्टी कट्ठे विच पई रही है। फिर मन ना दुनिया तो कुछ नहीं लै करके जाना, सब कुछ इत्थे ही रह जाना है, और ना धुप रहनी ना छां बंदिया, ना प्यो रहना ना मां बंदिया, हरी शैने आखर मुक जाना, एक रहना रब दा ना बंदिया, ना धुप रहनी ना छां बंदिया, ना प्यो रहना ना मां बंदिया। ओ जेड़े फुल सवेरे खिड़दे ने सब शामां नू मुर जा जांदे, ओ ए दावे वादे सब बंदियां दो पल विच रौंद मुका जांदे, तू मैनू मार मुका बंदिया, तू मैनू मार मुका बंदिया, हरी शैने आखर मुक जाना, एक रहना रब दा ना बंदिया, और ना तुप रहनी ना छां बंदिया, ना प्यो रहना ना मां बंदिया। अज मिट्टी पैरा थले है, कल मिट्टी हेठा तू होना, अज मिट्टी पैरा थले है, कल मिट्टी हेठा तू होना, ओ जद पता है सब ने टुर जाना, फिर कादे लई रोना दोना, उड़ीक दियां कबरां बंदिया, उड़ीक दियां कबरां बंदिया, हरी शैने आखर मुक जाना, एक रहना रब दा ना बंदिया, ओ ना तुप रहनी ना छां बंदिया, ना प्यो रहना ना मां बंदिया। قال اللہ تعالی المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر عملا۔ हर शह दुनिया ते रह जाए, फिर नाल की जाना है, अगे की जाना है। अल्लाह फरमांदे ने वल बाकियात सालिहात, बाकी नेकियां रहनियां ने। हजरत मोहतरम नबी पाक ने फरमाया इज़ा मातल इंसानू, जदों को बंदा मर जांदा है
इन कतानु उदित बंदे दे अमाल दा सिलसिला ते सवाब दा सिलसिला खत्म हो जांदा है। इल्ला सलात मगर तीन तरीकियां दे नाल इहनू सवाब पहुंचदा रहिंदा है। इसाले सवाब दे तीन तरीके जारी हो सारी रहिंदे ने। किहड़े किहड़े तरीके पहले नंबर ते फरमाया आका फरमांदे ने कायनात दे लोगो औ इल्मिन युंदफाउ बिही दुनिया दे उत्ते अगर इन्हें किसी नूं इलम दी गल सिखा दित्ती किसी नूं इलम दीआं गल्लां सिखा दित्तीआं अज मैं बयान करदा पिआं तकरीर करदा पिआं मैं अपने किसे भाई नूं आखां यार तूं दाड़ी रख लै अपने चेहरे ते सुन्नत रसूल सजा लै उह वी चेहरा कोई चेहरा है जिस चेहरे ते दाड़ी ना होवे अगर दाड़ी तो बगैर चेहरे सोहणे लगदे हुंदे अल्लाह मेरे नबी पाक दे चेहरे ते दाड़ी ना आण देंदा मेरे पैगंबर दे चेहरे ते दाड़ी ना आ जाणा इस बात दी अलामत है। दाड़ी खूबसूरती दा नाम है दाड़ी जनाब हुसन दा नाम है दाड़ी जनाब अल्लाह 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 बंदे दी इज्जत वकार ते जाहो अशमत दा नाम है। अगर मैं अज अपने किसी वीर नूं दावत दे देवां मेरा वीर तू अपने चेहरे ते दाड़ी रख लै जदों बंदे मर जांदे ने ना मरन तो बाद कोई ये नहीं कहिंदा मैनूं मैयत दे हाथ विखाओ मैनूं मैयत दे पैर विखाओ कराची तो भी रिश्तेदार आंदे ने त्यो भी आके कहिंदे ने छेती छेती मैनू मैयत दा मूंह विखा दिओ मैनू मैयत दा चेहरा विखा दिओ मेरा ईमान है जिवें मरन तो बाद दुनिया दे लोग चेहरा वेखदे ने एवें जदों बंदा कबर विच चला जांदा है ना फरिश्ते आ जांदे ने साबो किताब लैण वाले बंदे दे चेहरे तो कफन सिरक करके जमीन ते जांदा है ते बंदे दा चेहरा ही नजर आंदा है ना सब तो पहला फरिश्ते भी ते चेहरा वेखदे ने। मेरा ईमान अगर कोई बंदा अपने चेहरे ते दाड़ी रखे सुन्नत समझ के रखे पैगंबर दा तरीका समझ के रखे अहले तौहीद बन के रखे अहले ईमान बन के रखे जदों कबर विच जाएगा ओदे चेहरे तो कफन सिरकेगा हिसाब किताब वाले फरिश्ते चेहरे ते नजर पाणगे मेरा ईमान ओ इन्ना जरूर कहणगे ओ यार इहदे नाल सख्ती ना करिया जे एते चेहरे तो नबी पाक नूं मन्नण वाला लगदा है अल्लाह दे नबी दा दीवाना लगदा है अल्लाह दे नबी दा परवाना लगदा है। अगर इस मजलिस दे अंदर किसे दाड़ी तो बगैर बंदे बैठे नूं मैं ये गल समझाना चाहवां ओए मेरे सोहणिया वीरा अगर अज तुहाडे पिंड अंदर ऐ कश्ती उत्ते बह के इक सिख आ जावे उत्थों किनारे ते लथे सिख ते तुहाडे पिंड वल तुर पवे सिख नूं दसना नहीं पैणा कि मैं सिख हाँ सिख नूं अपने मसलक दा तारफ नहीं कराना पैणा सिख नूं अपने मदब दा तारफ नहीं कराना पैणा ओदी पगड़ी दस देगी के सिख ओदी वड्डी वड्डी दाड़ी दस देगी के सिख ओनू पुछिया जे सरदार जी एडी वड्डी दाड़ी क्यों रखी गए अगो कहगा मेरे गुरु दी अदा है मेरे गुरु दी अदा है मैं तो अपने चेहरे ते सजाई गए ओए कलमा पढ़न वालिया वीरा अल्लाह दे नबी दा अपने आप नूं हुंदी कहण वालिया वीरा साडे नाल उत्ते फिर सिख चंगा निकलिया है जिन्ने अपने गुरु दी अदा अपनाई है जिन्ने अपने गुरु दी अदा नाल प्यार कीता है तू चंगा कमली वाले दा दीवाना है तू चंगा कमली वाले दा परवाना है चेहरे ते दाड़ी नहीं रखदा तरह तरह दे उजर बनाना है कदी कहना मैनू खारिश हो जाएगी कदी कहना मैनू एलर्जी हो जाएगी कदी कहना जी मैं जनाब बैंक विच जाना हुंदा है कदी कहना मैं कैमरे दे सामने जाना हुंदा है कदी कहना मैं सियासत विच आ किनू तैनू किन्ने आखिया है सियासत विच दाड़ी रखी नहीं जांदी तैनू किन्ने आखिया है पब्लिक पॉइंट ते दाड़ी रखी नहीं जांदी तैनू किन्ने आखिया है लोकां दे सामने बंदा दाड़ी नाल जा नहीं सकदा सिख दुनिया दे हर कोने ते नजर आंदा है दाड़ी नाल नजर आंदा है तू चंगा नबी पाक दा दीवाना है अपने चेहरे ते दाड़ी नहीं रखदा
अपने चेहरे ते दाढ़ी नहीं सजांदा। आज वादा कर, आज अहद कर, आज इस गल ते पक्का हो जा। लोकां दे मगर नहीं लगना, लोकां दीयां गल्लां पिछे नहीं लगना, शैतान मगर नहीं लगना, ये भी नहीं सोचना। मौलवियां दे काम में गल्लां करना, मौलवियां दा ते काम में तकरीरां करना। हुण मैं मौलवी दी तकरीर तो मुतासर होके दाढ़ी रख लवां, कादी जरूरत है? ना ना ना, मेरे तो मुतासर होण दी लोड़ कोई नहीं। मुतासर होना ते इस गल तो हो जा। हजरत आदम दाढ़ी वाले, हजरत नूह दाढ़ी वाले, हजरत इब्राहिम दाढ़ी वाले, हजरत साले दाढ़ी वाले, हजरत हारून दाढ़ी वाले, हजरत यूसुफ दाढ़ी वाले, हजरत मूसा दाढ़ी वाले, हजरत ईसा दाढ़ी वाले, आमीना दे दुर्रे यतीम दाढ़ी वाले, सिद्दीक दाढ़ी वाले, फारूक दाढ़ी वाले, उस्मान गनी दाढ़ी वाले, अलीकुल मुर्तजा दाढ़ी वाले, इब्ने मसूद दाढ़ी वाले, इब्ने अब्बास दाढ़ी वाले, वली सारे दाढ़ी वाले, सहाबी सारे दाढ़ी वाले, नबी सारे दाढ़ी वाले, तू चंगा नबी पाक दा दीवाना है। सारे दाढ़ियां वाले ते तू बगैर दाढ़ी तो, मैं तो एक गल ते दसना, इस टाइम रोजे दी अफतारी दा वक्त करीब है, मैनू अज बड़ी प्यास लगी हुई है, क्योंकि रोजे दी हालत नाल जिन्नी गर्मी अज बर्दाश्त कीती है शायद कदी ना कीती होवे। तुहाडे चों वी कई बंदियां नू रोजा लग्गिया होया होएगा। अल्लाह दिया बंदिया, मेरे नबी नू दाढ़ी तो बगैर चेहरा चंगा नहीं लगता। नबी पाक ने नफरत कीती उस चेहरे तो जिस चेहरे ते दाढ़ी कोई नहीं। मैनू दस ना वीरा, कल कयामत दा बिणोएगा, पानी सिर्फ नबी पाक दे औद तो लभेगा, हौण तेरे खुश्क होणगे, हलक तेरा सुकिया होया होएगा। नबी पाक दे औद ते भुखा पाणा जाएगा, ते जाके कहेगा सोणिया पानी पिला दियो ना। ते गल्ला गल्ला दे पैगंबर ने ना कह दिता, वो केड़ा पानी लभदा फिरना है, तू ते चेहरा भी मेरी सुन्नत नाल नहीं सजाया। दस ना फिर की जवाब देवेगा, दस ना फिर उत्थे तेरा की बनेगा। लिहाजा अज वादा कर, अज नजरिया बना, अज इस गल उत्ते डट जा। लोग जो मर्जी कहते रहन, अज तो बाद मैं सुन्नत दा कतल नहीं करना, मेरा ईमान है। अगर तू इंज करके दाढ़ी रख लेगा, कल कयामत दा दिन होएगा, सोना फरमाएगा आ जा आ जा, मेरी सुन्नत नाल प्यार करन वाले आ जा। लोकां नूं मैं प्यालियां च पानी पिलाया है, तैनूं मैं अपने गोरे हाथां नाल पिलावांगा। मेरा ईमान है कि रूह ताजा हो जाएगी। अल्लाह अच्छा मैं इन्ना जोर ला दिता है ते मेरा दिल करदा भी मैं कोई आप दे लई ते सदका जारिया बना जा। मैं तुहानूं दसदा पिया भी साले सवाब दे तरीके केड़े ने। एक तरीका है भी है, तरीका हुण आपां प्रैक्टिकली करना है। या अल्लाह इस मजमे दे विचों कोई एक बंदा मैनूं दे दे, कोई एक जवान दे दे जिहड़ा अज ऐलान कर देवे कि अज तो बाद मैं जनाब सुन्नत दा कतल नहीं करना। इह विच कई बैठे ने बेचारे हैं, कई विच इंज दे बैठे ने मेरे वीर मेरे भरा। एक बंदा अज ऐलान कर देवे इस गल दा कि अज तो बाद मैं सुन्नत दा कतल नहीं करना। मैं दुआ करना, या अल्लाह जिहड़ा अज नबी पाक दी सुन्नत रखण दा ऐलान कर देवे उहनूं ऐसे साल मक्के ते मदीने दी ज़ियारत नसीब फरमा। क्यों भाई किहड़ा बंदा है बाहरों अंदरों कोई नौजवान कोई इधर वेखो ना कई बैठे ने माशाल्लाह। ते मैं चाहना भी अज कोई एक बंदा यार या अल्लाह मैं ये दुआ करना या अल्लाह उहनूं ऐसे साल हज करा दे। उची आमीन आखो। या अल्लाह उहदे कारोबार च बरकत पा दे, या अल्लाह उहदे माल मवेशी च बरकत पा। इंशाल्लाह मेरी नज़र च बंदा इंशाल्लाह उठेगा। और दुआ करो अल्लाह मेरे भरा नूं उठण दी तौफीक दे। अल्लाह पाक उस वीर नूं उठण दी तौफीक दे दे। हैं भाई किहड़ा बंदा है माशाल्लाह। या अल्लाह मेरे उस वीर नूं दुनिया आखरत दीयां कामयाबियां दे दे। अल्लाह जन्नत दीयां बहारां दे दे। क्यों भाई किहड़ा कैंची वाला भी चल जाएगा। जरा कोई इंजदा बंदा ना जरा पहले कंची फरांदा है ते अज जो ऐलान कर दे भी अज तो बाद मैं कंची भी नहीं लानी, अज तो बाद जनाब मैं पक्की सुन्नत सजा लेनी, अगले साल मैं आवां एडी दाढ़ी ओदे चेहरे ते सजी होवे माशाल्लाह। हां भाई किहड़ा बंदा है
ਕਿਹੜਾ ਨੌਜਵਾਨ ਹੈ ਕਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਇੱਕ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਜਵਾਨ ਕੋਈ ਬਾਬਾ ਕੋਈ ਬਾਬੇ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਇੰਜ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬੁੱਢੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਜਨਾਬ ਦਾੜੀ ਮਨਾਨ ਤੇ ਲੱਗੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਮਜੇ ਹੁਜੇ ਹੁਣੇ ਆ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਤੇ ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ੇਖ ਸ਼ਫਕਤੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਸਨ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਨਾਬ ਮੌਲਾਨਾ ਗੁਲਾਮ ਮੁਸਤਫਾ ਅਮਨਪੁਰੀ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਨਾ ਤੇ ਉਹ ਕਿਸ਼ਤੀ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਉਹਨੂੰ 100 ਰੁਪਇਆ ਇਨਾਮ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਨਾਲੇ ਉਹਨੂੰ ਆਖਿਆ ਇਹ 100 ਰੁਪਈਏ ਨਾਲ ਦਾੜੀ ਨਾ ਮਨਾਵੀਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ 100 ਰੁਪਇਆ ਦਿੱਤਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸੁਨਤ ਦਾ ਕਤਲ ਨਾ ਕਰੀ ਹੈ ਕਿਉਂ ਬਈ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਕਿਹੜਾ ਨੌਜਵਾਨ ਹੈ ਕਿਹੜਾ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਦਾੜੀ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰੇ ਕਿਉਂ ਬਈ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਅੱਜ ਲੱਗਦਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵੀ ਇਰਾਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦਾੜੀ ਰੱਖਣ ਦਾ ਕਿਉਂ ਬਈ ਕੋਈ ਬਾਬਾ ਕੋਈ ਜਵਾਨ ਕੋਈ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਕੋਈ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਐਲਾਨ ਕਰਦੇ ਮੈਂ ਵੀ ਅੱਜ ਅਗਾਂਹ ਟੁਰਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਯਾ ਅੱਲਾ ਅਫਤਾਰੀ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਮੈਂ ਵੀ ਅੱਜ ਆਪਣੇ ਲਈ ਸਦਕਾ ਜਾਰੀਆ ਬਸਤੀ ਸੰਘੇ 'ਚ ਬਣਾ ਕੇ ਜਾਂ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ ਅਜ਼ਮਤੇ ਮੁਸਤਫਾ ਸ਼ਾਨੇ ਮੁਸਤਫਾ ਬੁਲੰਦੀਏ ਮੁਸਤਫਾ ਕੀ ਨਾਮ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦਾ ਹੈ ਕੋਈ ਹੋਰ ਵੀ ਹੈਗਾ ਕਿ ਕੋਈ ਨਾ ਹੁਣ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਜੁਰਤ ਕਰੇ ਨਾ ਤੇ ਫਿਰ ਅੱਗੋਂ ਹੋਰ ਵੀ ਟੁਰ ਪੈਂਦੇ ਹੈ ਕੋਈ ਹੋਰ ਵੀ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਬਾਹਰੋਂ ਬੰਦਾ ਲੱਭਦੇ ਯਾਰ ਬਾਹਰ 2-4 ਦਾੜੀ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਬੈਠੇ ਆ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਧਰ ਕੈਮਰਾ ਮਾਰ ਭਾਈ ਇਧਰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਬੰਦਾ ਵੇਖੀ ਇਹਦੀ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਧਰ ਵੇਖੋ ਇੱਕ ਹੋਰ ਬੰਦਾ ਲਓ ਜੀ ਆ ਲੱਗਦਾ ਅਜੇ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਅਜੇ ਆਉਣੀ ਹੈ ਦਾੜੀ ਆਉਣੀ ਹੈ ਕਿ ਆ ਗਈ ਹੈ ਅੱਜ ਥੋੜੀ ਥੋੜੀ ਆਈ ਹੈ ਬਸ ਹੁਣ ਛੱਡ ਦੇ ਇਹਨੂੰ ਜੀ ਇੱਧਰ ਵੇਖੋ ਇਹ ਵੀ ਕੈਂਚੀ ਵਾਲਾ ਮੇਰਾ ਵੀ ਕੀ ਨਾਮ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਦਾ ਸੈਫੁੱਲਾ ਲੈ ਬਈ ਯਾਰ ਕਮਾਲ ਹੈ ਇੱਧਰ ਮੁਜਾਹਦ ਉੱਧਰ ਸੈਫੁੱਲਾ ਕੀ ਨਾਮ ਮੇਰੀ ਪੁੱਤਰੀ ਕੀ ਨਾਮ ਪੁੱਤਰੀ ਦਾ ਨਾਂ ਕੀ ਹੈ ਕੀ ਨਾਂ ਆ ਨਾਂ ਦੱਸੀ ਸੁਣਿਆ ਮੰਦਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੰਦਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਤੈਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦਾ ਮੰਦਰ ਵਿਖਾਇਆ ਹੈ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਤੈਨੂੰ ਸੋਹਣੇ ਰੋਜ਼ੇ ਦਾ ਮੰਦਰ ਵਿਖਾਏ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਤੈਨੂੰ ਬੈਤੁੱਲਾ ਦਾ ਮੰਦਰ ਵਿਖਾਏ ਅੱਲਾ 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 ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ ਗਦਰਾ ਤੇਜ਼ੀ ਵਕਾਰ ਗੌਰ ਕਰਦੇ ਜਾਣਾ ਦਰਾ ਆਕਾ ਦੀਆਂ ਜਿੰਨੇ ਅਪਣਾਈਆਂ ਸੁਨਤਾਂ ਆਕਾ ਦੀਆਂ ਜਿੰਨੇ ਅਪਣਾਈਆਂ ਸੁਨਤਾਂ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਆਕਾ ਦੀ ਨਾਲ ਹੋਵੇਗਾ ਸਾਥ ਜਿੰਨੋ ਸੋਹਣੇ ਦਾ ਨਸੀਬ ਹੋ ਗਿਆ ਬੜਾ ਉਹਦਾ ਰੁਤਬਾ ਕਮਾਲ ਹੋਵੇਗਾ ਸੁਨਤ ਰਸੂਲ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰ ਲੈ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸੀਨਾ ਠੰਡਾ ਠਾਰ ਕਰ ਲੈ ਕੌਸਰ ਦਾ ਜਾਮ ਤੈਨੂੰ ਮਿਲੇ ਪੀਣ ਨੂੰ ਕੌਸਰ ਦਾ ਜਾਮ ਤੈਨੂੰ ਮਿਲੇ ਪੀਣ ਨੂੰ ਪਿਲਾਣ ਵਾਲਾ ਮੇਨਾ ਦਾ ਲਾਲ ਹੋਵੇਗਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਲਓ ਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਸਮਝਾ ਰਿਹਾ ਔ ਇਲਮਨ ਯੁਤਫਾਉ ਬਿਹੀ ਫਰਮਾਇਆ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨੇਕੀ ਤੇ ਨਾ ਜਾਏ ਇਲਮ ਦੀ ਗੱਲ ਦੱਸ ਜਾਏ ਫਿਰ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਉਹਦੇ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰਦਾ ਰਹੇਗਾ ਉਹਨੂੰ ਕਬਰ ਅੰਦਰ ਸਵਾਬ ਮਿਲਦਾ ਰਹੇਗਾ ਔ ਮੇਰਾ ਪੀਰ ਭਰਾ ਸੈਫੁੱਲਾ ਏ ਹੈ ਮੇਰਾ ਪੀਰ ਵੀਰ ਮੁਜਾਹਦ ਏ ਔ ਮੇਰੀ ਪੁੱਤਰੀ ਮੰਦਰ ਏ ਅੱਜ ਨਾ ਬਿਨਾਂ ਨੇ ਦਾੜੀ ਰੱਖਣ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਾੜੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਤਾਂ ਕਰ ਦੇਵੇ ਇਹਨਾਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਪਣੀ ਦਾੜੀ ਨੂੰ ਧੋ ਕੇ ਕੰਘਾ ਫੇਰਨਾ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮੇ ਜਿੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਨੇਕੀਆਂ ਵਧਣੀਆਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਮੇਰੀਆਂ ਨੇਕੀਆਂ ਵੀ ਵਧਣੀਆਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਅਜਰ ਮਿਲਣਾ ਏ ਉੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਸਵਾਬ ਮਿਲਣਾ ਏ ਇਹ ਹੈ ਸਾਡੇ ਸਵਾਬ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਤਰੀਕਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇਲਮ ਤੇ ਲਗਾ ਜਾਣਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਦੱਸ ਜਾਣਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜਨਾਬ ਕੋਈ ਇਲਮ ਫੜਾ ਜਾਣਾ ਕਿਸੇ ਐਤ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਯਾਦ ਕਰਵਾ ਜਾਣਾ ਕਿਸੇ ਹਦੀਸ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਯਾਦ ਕਰਵਾ ਜਾਣਾ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕੋਈ ਐਤ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਯਾਦ ਕਰਵਾ ਜਾਣਾ ਜਾਂ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਫੜਾ ਜਾਣਾ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਉਹ ਕਰਦਾ ਰਹੇਗਾ ਨਾ ਉਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਜਨਾਬ ਸਵਾਬ ਮਿਲਦਾ ਰਹੇਗਾ ਅਜਰ ਮਿਲਦਾ ਰਹੇਗਾ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਡੇ ਸਵਾਬ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਤਰੀਕਾ ਇੰਜ ਕਹਿ ਲਓ ਅਕਾਊਂਟ ਹੋ ਗਿਆ ਦਾ ਅਕਾਊਂਟ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਇੱਕ ਦਾ ਏਟੀਐਮ ਕਾਰਡ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਤੂੰ ਤੁਰ ਜਾਣਾ ਏ ਅਕਾਊਂਟ ਮੁੱਕਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇਸ ਅਕਾਊਂਟ ਅੰਦਰ
फिर सवाब चलता ही रहना है, सवाब चलता ही रहना है। अल्लाह अल्लाह ते दूसरा तरीका की है, नबी पाक फरमाते ने औसादा का दिल जारिया, फरमाया सदका है जारिया, सदका है जारिया। सदका जारिया का माना की है, मस्जिद के अंदर पंप लवा दिता, जिनी देर तक लोग पानी इस्तेमाल करते ने ये दुनिया तो तुर गया, कबर अंदर सवाब मिलता पिया है। किसी जगह ते पानी वाला नलका लगा दिता है, जो तक लोग पानी पीते रहेंगे इनू सवाब मिलता रहेगा। रात कच्चा है राह दुरुस्त कर दिता है, जो तक उस रस्ते तो लोग लंघते रहेंगे इनू सवाब मिलता रहेगा। आऊ सादा का दिन जा रिया, या को मस्जिद पूरी दी पूरी मस्जिद बना दिती है, ऐ वेखो नाल मस्जिद बनी पई है। आखिर कोई बंदा तो होएगा ना जिन्हें मस्जिद की जगह दी होएगी, मस्जिद की जगह अल्लाह के रस्ते च वकफ की होएगी, और फिर जनाब इस मस्जिद की तमीर से कई बंदियां दे पैसे लगे होंगे, वो पता नहीं अल्लाह की जमीन से जिंदा ने या फौत हो गए ने, जड़े दुनिया तो तुर गए ने। मेरा अकीदा मेरा ईमान है, इस वक्त आप मस्जिद के बिच बैठे हाँ, जिहड़ा जिहड़ा बंदा मस्जिद के बनान अंदर तावन करन वाला फौत हो गया, अल्लाह की कसम चुक के कहना वा उसकी कबर में इस टाइम रोशनी होती पई है, उसकी कबर में इस टाइम एसी चलता पिया, उसकी कबर अंदर इस टाइम सुकून पहुंचता पिया। पर माया सादा का तीन जा रही आओ, अफतारी का टाइम की है मौलाना, किन्ने बजे अफतारी का टाइम है, किन्ना टाइम है, 45 मिनट। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, चलो होर 35 खत्म कर दईए, 10 कर, 40 खत्म कर दईए, बस ठीक है, उल्लो उल्लो मैनू उल्लो। हाँ अल्लाह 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 अल्लाह, तवज्जो करना खदरा तेजी वकार गौर कर दे जाना। अल्लाह जानदा जिन्ना मैं अज थकिया ना, इन्ना खरे कदी नहीं थकिया, पर अल्लाह जानदा अज ना अज स्वाद भी बड़ा हो रहा है, अज स्वाद ही बड़ा हो रहा दीन की तबलीग करन दा। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावा, तवज्जो करना हज़रत दी वकार, सादा का तीन जारिया, सदका ए जारिया। अल्लाह पाक तेनू मक्के भी लै जाए, मदीने भी लै जाए, उची आमीन आखो। अल्लाह अल्लाह जड़ी मस्जिद नबवी है ना, मस्जिद नबवी की जगह सब तो पहले बना किन्ने खरीदी, मस्जिद की जगह सब तो पहले जनाबे सिद्दीक अकबर दी अल्लाह तआला ने पैसे अदा कर दिते। अल्लाह पाक तेनू मक्के लै जाए, फिर अल्लाह पाक तेनू मदीने लै जाए, ऐसे महीने लै जाए। अल्लाह दुआ करिए हो महीना ही हो बे रमजान दा, दुआ करिए हो महीना ही हो बे, मक्का भी हो बे मदीना भी हो बे, मक्का भी हो बे मदीना भी हो बे, लुट लो बहारा रमजान आया, रमजान आया। अगला जुमला, अफतारी का बेड़ा बड़ा नेड़े वे, लेकिन इसके बावजूद जरा हूँ जुमला मैं पढ़ना है, ये थोड़े मुँह में खंड पैनी है, तो उस तो अगले जुमले सीने च ठंड पैनी है, तुहाडा रोजा भी नहीं टुटना। अल्लाह अल्लाह सुनिया जे दरा, अफतारी दे वेले दम दम खजूरां है, अफतारी दे वेले दम दम, सही ना मुझ खंड पई है ना, हुण ठंड भी पैनी है, तगड़े हो जाओ। अल्लाह अफतारी दे वेले दम दम खजूरां, ओए जन्नत च मिल सन सोनी अहूरा, ऐ जन्नत जमिल सन। सो एक बाबा मैनू कहन लगा जी, मेरा दे दिल घबरांदा ते मेरा ब्लड प्रेशर जो जो कदी चुकिया जांदा कदी रखिया जांदा है, ते मैनू जनाब छुट्टी नहीं लभ सकदी रोज, और मैं क्या बाबा रोदा रख कदी टेंशन होर की चाहिदा, ओ सैरी चाची नाल होवे अफतारी हूर नाल होवे,
अल्लाह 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 तवज्जो करना दरा अल्लाह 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 सफ्तारी दे वेले अफतारी दे वेले समदम खजूरा जन्नत च मिल सन सोनिया हूरा लुट लो बहारा रमदान आया अल्लाह तेनू मक्के लै जाए मदीने लै जाए मदीने जा ते मदवा मदीने दिया राजी सेंटर दा पता कर जिनू आपा पटवार खाना कहने जे तेनू मदीने दा पटवार खाना जावे लादे फिर मदीने दे जनाब पटवारी दा पता लै जे तेनू मदीने दा पटवारी जावे लब दे पता करवा अज भी मस्जिद नबी दी जनाब जड़ी फर्द ना उस फर्द ते नाम लिखिया है अबू बकर सिद्दीक दा लिखिया है अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावा बंदे टुर जांदे ने नेकियां चलदियां रहिंदियां ने इंज करके इस तरह दा सदका जारिया सवाब चलदा रहिंदा है हजरत अली अल मुर्तजा रजी अल्लाह तआला अन्हु एक दिन जनाब टुरे जा रहे ने बाजार अंदर ते मस्जिद दे विचों जिवें विंडो है ना ते मस्जिद दी रोशनी विंडो तो बाहर जावे एवें मस्जिद दे विच जनाब लाइटां चल रहीआं कंदील चल रहे ने ते रोशनी बाहर पई जांदी है हजरत अली अल मुर्तजा रोशनी विच खड़े हो गए ते फरमांदे ने अल्लाह जिन्ने तेरे घर को रोशन कीता है तोदी कब्र नू रोशन कर दे ते फिर फरमांदे ने जान दे दे मस्जिदां दे अंदर लाइटिंग दा इंतजाम सब तो पहले किन्ने करवाया जी असी ते नहीं जान दे फरमाया मस्जिदां दे अंदर सब तो पहले लाइटिंग दा इंतजाम जनाबे उमर ने करवाया सरकारी सतह ते मसाजिद दे अंदर फानूस लगाए सरकारी सतह ते मसाजिद दे अंदर कंदीलां रोशन कीतियां जनाबी उमर ने रज़ी अल्लाह खुदाला अन्हो बंदे टुर जांदे ने नेकियां चलदियां रहिंदियां ने मदीने दे अंदर इक थां है जिहनूं मदरा उस्मान दे नाम तों याद कीता जांदा है मैं आप अपनियां अखां नालों जगह वेखी आया अज उस जगह ते आलीशान होटल बन गया है उस होटल दा नाम भी जनाब उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हो दे नाम तो गए और जनाब अर्राजी बैंक दे अंदर एक अकाउंट खोलिया गया है वो अकाउंट भी जनाब उस्मान दे नाम तो गए और उस होटल दी जिन्नी आमदनी है सारी उस अकाउंट अंदर जांदी है ते उस अकाउंट तो फिर जनाब गरीबां विच तकसीम कीती जांदी है ना गरीबां दे अंदर सारा कुछ लगाया जांदा है औ सादा का तिन जारिया औ सादा का तिन जारिया सदका ए जारिया वही जिदा नेक कम कर जाना जिदे तो लोग फायदा हासिल करते रहन ओदा बंदे नू कयामत दियां कंधां तक अजर सवाब मिलता रहेगा अल्लाह दा कुरान बयान करदा है फरमाया अल मालु वल बनूना ज़ीनतुल हयाति दुनिया वल बाकियातु सालिहातु खैरुन इंदा रब्बिका सवाबा व खैरुल अमला सदका जारिया और तीसरे नंबर ते फरमाया आऊ वाला दिन साले नेक औलाद चंगी औलाद है अपने जड़े तुहाडे बाल ने ना ओए तुहाडे बच्चे भी ने ए तुहाडे नेकियां दे डीपू भी ने ए तुहाडे नेकियां दे अकाउंट भी ने तू मर जावे तू कबर विच पिया होवे तेरा पुत्र अदान आखे तेनू कबर विच सुकून आए तेरा पुत्र नमाज पढ़े तेनू कबर विच सुकून आए हजरत मौलाना अब्दुल मन्नान वज़ीराबादी रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे ने मेरे वालिद मुहतरम मरण तो बाद ख्वाब अंदर आए मैं पूछया अब्बा जी सुनाओ की बनिया पुत्र बड़ी वड्डी गलती हो गई है बाबा जी की गलती होई बेटा अल्लाह मैनू सारे पुत्र अखां तो नबीने देंदा मैं सारे नू हाफिज़े कुरान बनांदा अब्बा जी गल की है पर मैं पुत्र गल की है कुरान तू पढ़ना है कबर मेरी ठंडी हुंदी पई है
नमाज तू पढ़ना है, पखे मेरी कबर च चलते पैने। अपनी औलाद नू अपने कार्ड बनाओ, अपनी औलाद नू अपने लिए सदका जारिया बनाओ, अपनी औलाद नू अपने लिए जनाब ये नेकी दे डीपू बनाओ और अपने अकाउंट बनाओ। इन्हां नू नेकी ते ला जाओ, इन्हां नू नमाजी बना जाओ, इन्हां नू जनाब अल्लाह दे दीन दा नौकर खादम बना जाओ ताकि तुहाडे मरण तो बाद तुहानू अजरों सवाब मिलता रहे। अल्लाह पाक दी बारगाह अंदर दुआ है, मैं जो कुछ बयान कीता है अल्लाह अमल दी तौफीक अता फरमाए। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين دعا کری الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد یا اللہ جتنے مسلمان بیمار نے سب میں شفا عطا فرما مولا کریم چھوٹے بڑے مرد عورتاں گھر اندر اسپتال اندر جتنے بیمار نے سب میں شفا عطا فرما اللہ جنہاں کول اولاد نہیں ہے نیک نرینہ صالح اولاد عطا فرما اللہ جنہاں نوں اولاد دتی ہے تربیت نیک کرن دی توفیق عطا فرما اللہ جتنے مسلمان موحدین فوت ہو گئے اللہ انہاں دی مغفرت فرما اللہ انہاں دے درجات بلند فرما میرے مولا کریم سانوں بھی زندگی ایمان والی موت بھی ایمان والی نصیب فرمان اللہ زندگی شان والی موت بھی شان والی نصیب فرمان میرے مولا کریم اس مسجد نو اے خطیب نو امام نو معاملین نو منتظمین نو بانیان نو ساڈے اج دے میزبان نو افطاری دے میزبان نو اللہ سب نو برکت عطا فرمان مولا کریم جو سنیا سنا عمل دی توفیق عطا فرمان اگر کوئی کمی کوتاہی رہ گئی ہوئی اپنی رحمت نال درگزر فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین